चिकन दिखने में भले ही सीधी सादी लगे, पर वह आपको यह बातें कभी नहीं बताएगा। सबसे पहली बात, मुर्गी अपने बच्चों को बचाने के लिए कई बार इंसानों तक पर हमला कर देती है और अगर कोई उसके चूजों के पास जाए तो वो जोर जोर से पंख फड़फड़ाकर डराने लगती है। दूसरी बात, मुर्गियों को सपने भी आते हैं और कई बार सोते समय ये अचानक अजीब आवाजें निकालने लगती हैं, जैसे किसी से लड़ रही हो। तीसरी बात, मुर्गी बिना सिर के भी कुछ मिनट नहीं बल्कि कभी कभी घंटों तक जिंदा रह चुकी है, जिसने लोगों को पूरी दुनिया में हैरान कर दिया था। चौथी बात, कुछ मुर्गियां इतनी चालाक होती हैं कि वो खाना छुपाकर बाद में अकेले खाती हैं, मतलब इनके अंदर भी स्वार्थी दिमाग चलता है। पांचवी बात, अगर एक मुर्गी डर जाए तो पूरा झुंड अचानक पागलों की तरह भागने लगता है और कई बार बिना वजह भी हड़कंप मच जाता है। और सबसे फनी बात, मुर्गियां कई बार खुद अपनी ही परछाई देखकर डर जाती हैं और इधर उधर भागने लगती हैं, जिसे देखकर लोग हंस हंस कर लोटपोट हो जाते हैं। अब अभी जोन को सब्सक्राइब कर लो।